दोस्तों, ये दोनों चोर एक गाड़ी के पीछे पीछे जाने लगते हैं और थाली से भरा टमाटर उसके साइलेंसर में लकड़ी लगा देते हैं और कर वहां से भाग जाते हैं। उसके बाद गाड़ी आगे जाकर बंद हो जाती है और ड्राइवर चेक करता है। गाड़ी को तो पता चलता है कि कुछ खराबी नहीं हुआ है और उसके बाद पीछे देखा तो थाली से भरा टमाटर। उसके बाद टमाटर देखने लगता है। तभी दोनों चोर आते हैं और उसका गाड़ी चुरा कर लेकर भाग जाते हैं। तभी मलिक गाड़ी के पीछे पीछे दौड़ लगाता है और चोर तेजी से गाड़ी लेकर भाग जाते हैं और मालिक अपने सारे दोस्तों के पास कॉल करके बुलाता है और उसने सारी बात बताता है अपने दोस्तों से और सारे दोस्त आते हैं और चोर को पकड़ लेते हैं।